घने जंगल में एक हाथी रहता था। उसकी सूंड सुहागा लगे सोने के सामान कंतमियाँ थी। वह 80,000 गजों का राजा था। उसका नाम सीलवा था। वन में विचरण करते हुए एक दिन सीलवा ने एक व्यक्ति को विलाप करते हुए देखा। हाथी समझ गया कि वह व्यक्ति भटक गया है। सीलवा को उस व्यक्ति पर दया आई। वह उसकी सहायता के लिए आगे बढ़ा, मगर व्यक्ति ने समझा कि हाथी उसे मारने आ रहा है, इसलिए वह डरकर भागने लगा। उसके भय को दूर करने के उद्देश्य से सीलवा बड़ी शालीनता से अपने स्थान पर खड़ा हो गया, जिससे भागता आदमी भी थम गया। सिल्वा ने जैसे ही पैर फिर आगे बढ़ाया, वह आदमी फिर भाग खड़ा हुआ। कई बार जब सिल्वा ने अपने उपक्रम को वैसे ही दोहराया तो भागते आदमी का भय भी भाग गया। वह समझ गया कि सिल्वा कोई खतरनाक हाथी नहीं है। सिल्वा ने तब उसके पास पहुंचकर उसकी सहायता का प्रस्ताव रखा। सिल्वा ने उसे अपनी सूंड में उठाकर पीठ पर बिठाया और उसको अपने निवास स्थान पर ले गया। उसको खाने के लिए फल दिए और दोबारा से अपनी पीठ पर बिठाकर उसको अपनी बस्ती के करीब छोड़ दिया। वह आदमी लोभी और कृतघ्न था। तत्काल ही वह एक शहर के बाजार में एक बड़े व्यापारी से हाथी दांत का सौदा कराया। कुछ ही दिनों में वह आरी आदि औजार का प्रबंधन कर सिल्वा के निवास स्थान पर पहुंच गया। जब वह सिल्वा के सामने पहुंचा तो सिल्वा ने उससे उसके पुनरागमन का उद्देश्य पूछा। उस व्यक्ति ने तब अपनी निर्धनता दूर करने के लिए उसके दांतों की याचना की। उन दिनों सिल्वा दान प्रयाण होने की साधना कर रहा था, तो उसने उस आदमी की याचना को सहर्ष स्वीकार कर लिया तथा उसकी सहायता के लिए घुटनों पर बैठ गया ताकि वो उसके दांत काट सके। शहर लौटकर दांतों को बेचा और उसकी भरपूर कीमत पाई, मगर लोभ बढ़ता ही रहा। फिर दोबारा सिल्वा के पास पहुंचकर उसने शेष दांतों की याचना कर बैठा। सिल्वा ने उससे पुनः अनुग्रहित किया। कुछ ही दिनों के बाद वह लोभी फिर से हाथी के पास पहुंचा और उसके शेष दांतों को भी निकाल कर ले जाने की इच्छा जताई। सिल्वा ने उस व्यक्ति की इस याचना को भी सहर्ष स्वीकार कर लिया। फिर क्या था, क्षण भर में वह आदमी सिल्वा के मसूड़ों को काट छेद कर उसके सारे दांत समूल निकाल लिए। खून से लथपथ, दर्द से व्याकुल, कराहता सिल्वा की मृत्यु हो गई। लौटता लोभी जब वन की सीमा भी नहीं पार कर पाया था, तभी धरती अचानक फट गई और वह आदमी काल के गाल में समा गया। तभी वहां वास करती हुई एक यक्षिणी ने ये गान गाया। मांगती है तृष्णा और मिटा नहीं सकता जिसकी भूख को सारा संसार।